एक था अली जो एक छोटे से गांव में रहता था। इसे स्कूल जाते हुए दरख्तों पर बैठे बंदरों को देखना बहुत पसंद था। उनमें एक बंदर तो बड़ा ही चालाक था। एक दिन अली के दिल में शरारत आई। इसने अपने लंच बॉक्स से केला निकाला और बंदर को छेड़ने लगा। ले बंदर भाई, केला खा ले। ओ सॉरी, पकड़ ना सका। बंदर ने गुस्से से अली को घूरा, फिर चुपके से एक दरख्त पर चढ़ गया। अली हंसता हुआ स्कूल चला गया। लेकिन वापसी पर जब अली इसी दरख्त के पास से गुजरा तो अचानक ऊपर से पके आम और एक केले का छिलका इसके सर पर गिरा। अली ने ऊपर देखा तो वही बंदर मजे से हंस रहा था। अली ने सर खुजाते हुए कहा, आइंदा बंदर से पिंगा नहीं लेना और केला खुद ही खा लिया करूंगा। देखा बच्चों, शरारत का जवाब कभी कभी और भी होशियारी उसे मिलता है। अगली बार कौन सी कहानी सुनना चाहोगे? जानवरों की, दोस्तों की, दादा अबू की बातें? बताओ।